हेलो दोस्तों, क्या होता है दोस्तों कि कभी कभी गाड़ी के अंदर जैसे अपने लेफ्ट या राइट टर्न करते हैं तो गाड़ी के इंजन की तरफ से अपने को एक आवाज़ महसूस होती है, किसी टूटने जैसी आवाज़ होती है महसूस। उसका कारण क्या होता है दोस्तों? उसका कारण ये होता है कि ज़रूरी नहीं है कि वो टायर से प्रॉब्लम हो, वो ऊपर भी हो सकती है। वो होती है कि जो सस्पेंस लगे होते हैं टायर के पास में, ये जो कपलिंग रबड़ होता है इसके अंदर, वो रबड़ घिस जाता है या सूख जाता है, जिससे हार्ड हो जाता है। और स्टीयरिंग को जब अपने टर्न करते हैं तो नीचे से सस्पेंस भी घूमता है। सस्पेंस घूमने के कारण क्या होता है कि एक जगह स्टक नहीं रहता और वो भी साथ में मूवमेंट करता है। मूवमेंट करने के कारण ये लो से लो टकरा कर वो आवाज़ अपने को सुनाई देती है। तो इस चीज़ का किसी को मालूम नहीं होता, किसी को मालूम है, बट दोस्तों मैंने छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, मैंने सोचा आपके साथ भी शेयर करूं इस चीज़ को। ठीक है दोस्तों, ऐसी टेक्निकल हेल्पफुल वीडियो के लिए आपका अपना चैनल मैकटेक को फॉलो करते रहिए। थैंक यू।